मिस्टर स्टीव प्लीज पिक अप द कॉल। स्टीव जी आप कहाँ पर हैं? आपका फ़ोन का घंटी बहुत देर से बज रहा है। कृपया करके अपना फ़ोन उठा लीजिए स्टीव। स्टीव जी आपको किसी ने तहे दिल से याद किया है। कृपया करके अपना फ़ोन रिसीव कर लीजिए स्टीव। मिस्टर स्टीव प्लीज़ पिक अप द कॉल।